Good morning class. So in this class we will discuss about matter in our surrounding. So in previous classes already we discussed about matter in our surrounding and different characteristics of material. These characteristics are completely based on two fundamental parameters, which are interparticle forces and interparticle space. So already we discussed about interparticle forces. It means force of attraction between two particles in a material, and interparticle space, it means space or gapping between two particles in a material. So different states of matter which are found in our surrounding is basically solid, liquid and gas, and also plasma. So all are based on these two basic fundamental characteristics or fundamental parameters, which are interparticle forces and interparticle space. These interparticle forces are, in case of element, it is known as interatomic force and interatomic space. And in case of compound, it is known as intermolecular force and intermolecular space. And these fundamental parameters, that is interparticle force and interparticle space, are responsible for all the three states of matter. Generally all the three states of matter, because in this class we will discuss only about these three states and also about fourth state and fifth state, which are plasma and BEC, Bose-Einstein condensate. So these three states, solid, liquid and gas, are completely based on these two parameters, which are interparticle forces and interparticle space. Because we know that in case of solid, interparticle space is very less or very small, so particles are joined together by strong force of attraction. So in case of solid, when a solid is in their crystalline form or pure solid form, so in pure solid form, interparticle forces are a very strong and interparticle space is very less. Now in case of liquid state, interparticle forces are little bit less and interparticle space is little bit more compared to that of solid. So there is one intermediate state is also here between pure solid and liquid, that is known as amorphous solid. So in case of amorphous solid, these two parameters, interparticle force and interparticle space, are intermediate between solid and liquid. Because we know that between pure solid and liquid, one also transition state is there, that is known as amorphous solid, also called pseudo solid, because their all characteristics are not looks like solid, but it is still a solid. For example, glass is one amorphous solid or pseudo solid. So it is highly dense liquid, actually glass. So glass, जिसको कि आप सीसा बोलते हो, वो आपका highly dense liquid है, but वो crystalline solid नहीं होता है. So crystalline solid like sugar, like NaCl, like all ionic compounds are found in crystalline solid. So crystalline solid, it means कि their particles are arranged, must be arranged in a regular manner. So they form a crystal. So क्या होता है, regular manner में अगर उनका arrangement होगा, if we take one piece, then उनके अंदर का जो arrangement होगा, so वो arrangement repeat होगा पूरे के पूरे solid में. So वैसे solid हुआ crystalline solid आप बोलते हैं. And in this solid, the all characteristics more or less all characteristics जो होंगे वो follow करते हैं. But जब यही चीज जब थोड़ा सा कम हो जाता है, थोड़ा सा जब less होता है, interparticle space थोड़ा सा increase कर गया, जिसके कारण interparticle forces वीक हो जाती हैं, तो फिर वो क्रिस्टलाइन सॉलिड से शिफ्ट होता है एमॉर्फस सॉलिड की ओर. नाउ वैसे ही अगर आप फिर और ज्यादा अगर पार्टिकल्स के बीच का गैपिंग अगर इंक्रीज करें एंड अट्रैक्शन अगर थोड़ा वीक होता है, देन इट कन्वर्टेड इनटू लिक्विड. इन केस ऑफ लिक्विड स्टेट, मॉलिक्यूल्स कैन स्लीप ऑन ईच अदर, बट दे मतलब वो क्या होगा कि वो एक दूसरे के ऊपर स्लीप तो कर सकते हैं, बट वो एक दूसरे को छोड़ के अलग नहीं हो सकते हैं, जिसके कारण एक नया स्टेट आपको मिलता है, दैट इज लिक्विड स्टेट. And when जब liquid state के अंदर अगर particles अगर एक दूसरे से और ज़्यादा अगर दूर हो जाएं, so far away अगर होते हैं और उनके बीच का अगर force of attraction अगर negligible अगर हो जाए, तो वैसे केस में वो gaseous state को attend करता है. So all जो ये three states हैं, these are completely based on two parameters which are interparticle force and interparticle space. Actually what happened, when we heated a solid material, then their particles attain some kinetic energy by heat energy. So आपने जो उनको heat energy दिया, उस heat energy से उनके जो particles हैं, वो kinetic energy attain करते हैं. And due to this kinetic energy, they start vibrating in their crystalline structure. So जिस crystalline structure में वो strongly bonded थे एक दूसरे के साथ,
रिजिड बॉन्डिंग के थ्रू वो बंधे हुए थे, उनका एक फिक्स्ड स्ट्रक्चर था, रेगुलर अरेंजमेंट था, बट जब आपने उनको हीट किया तो उनके पार्टिकल्स क्या हुआ, स्टार्ट वाइब्रेटिंग बाय अटेनिंग काइनेटिक एनर्जी फ्रॉम दिस गिवन हीट एनर्जी। सो आपने जो उनको हीट एनर्जी दिया, उस हीट एनर्जी से क्या हुआ, उनका पार्टिकल्स वाइब्रेट करना शुरू करता है, एंड ड्यू टू दिस वाइब्रेशन उनके बीच का जो स्पेस होता है वो थोड़ा सा इंक्रीज कर जाता है, एंड जैसे ही पार्टिकल्स के बीच के गैपिंग्स इंक्रीज करेंगे, वैसे केस में उन पार्टिकल्स के बीच का जो फोर्सेस होंगे दे बिकम्स लेस। तो जैसे ही उनके फोर्सेस लेस होते हैं, सो क्रिस्टलाइन सॉलिड टू सूडो सॉलिड टू लिक्विड टू गैस, तो इस तरह से स्टेट का शिफ्टिंग होता है, एंड इट इज पॉसिबल इन ऑल द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर। सो और जितने भी थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर आप यहाँ पे स्टडी करेंगे, जो कि हमारा नॉर्मल फिजिकल स्टेट्स है, तो ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है इन्हीं दो पैरामीटर्स के ऊपर, इंटरपार्टिकल फोर्स एंड इंटरपार्टिकल स्पेस। सो इनको कॉमनली आप एलिमेंट के लिए अलग से आप एक्सप्लेन करते हैं, जिनको कि इंटर एटॉमिक फोर्स एंड इंटर एटॉमिक स्पेस के नाम से आप जानोगे, एंड इन केस ऑफ कंपाउंड इट इज नोन एज इंटर मॉलिकुलर स्पेस एंड इंटर मॉलिकुलर फोर्सेस। नाउ दिस जो पार्टिकल्स होंगे इनके कुछ एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, दिस पार्टिकल्स आर वेरी स्मॉल और वेरी टाइनी, सो देयर इट कैन नॉट बी सीन बाय नेकेड आइज, एंड दे आर इन केस ऑफ सॉलिड दे आर अरेंज्ड इन रेगुलर पैटर्न और रेगुलर मैनर बाय स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। सो एक्चुअली इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, सो इफ वी हीटेड एनी मटेरियल देन टेम्परेचर को जब आप प्रोवाइड करते हो किसी भी मटेरियल के अंदर, तो जैसे ही आप उसमें टेम्परेचर आप प्रोवाइड करेंगे तो वो उस हीट एनर्जी को वो मटेरियल अपने पार्टिकल्स के अंदर काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में ट्रांसफर करेगा, बिकॉज वी नो दैट कि एनर्जी कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड बाय एनी टाइप ऑफ चेंजेस। आप कुछ भी चेंज कर लो बट एनर्जी को आप ना तो क्रिएट कर सकते हो ना डिस्ट्रॉय कर सकते हो, इट कैन ओनली बी कन्वर्ट फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म, दैट इज एनर्जी कंजर्वेशन रूल। हम जानते हैं कि ये एनर्जी कंजर्वेशन रूल है। सो अगर एक मटेरियल है तो उसके अंदर, उस मटेरियल के अंदर इटसेल्फ काइनेटिक एनर्जी नहीं आ सकता है पार्टिकल्स के अंदर, बिकॉज कि वो एनर्जी को जनरेट तो नहीं करेंगे बाय एनी वे, किसी भी तरीके से वो काइनेटिक एनर्जी को जनरेट नहीं कर सकते हैं, तैयार नहीं कर सकते हैं, इट कैन ओनली कन्वर्ट फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म। सो व्हेन वी हीटेड वन सॉलिड मटेरियल, सो आप जैसे ही एक सॉलिड मटेरियल को आप हीट करते हो तो हीट एनर्जी जब उस बॉडी के अंदर जाता है तो वहां पे उन पार्टिकल्स के अंदर वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में जाता है, एंड उनके जो पार्टिकल्स हैं वो वाइब्रेट करना शुरू करते हैं, एंड ड्यू टू दिस वाइब्रेशन कि जब वो वाइब्रेट करना शुरू कर दिया, तो जैसे ही अगर दो पार्टिकल्स हैं और ये दो पार्टिकल्स अगर वाइब्रेट अगर करना शुरू करेंगे, तो वैसे केस में इनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो लिटिल बिट लेस होगा, और जैसे ही उनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थोड़ा सा कमजोर होगा तो वाइब्रेट करना शुरू कर रहे हैं तो उनके बीच के गैपिंग बढ़ रही है और उनके बीच लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक हो रहा है। सो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक हो रहा है, गैपिंग थोड़ा बढ़ रहा है, तो जो अभी तक उनके अंदर रेगुलर अरेंजमेंट था वो अरेंजमेंट अब इरेगुलर अरेंजमेंट में कन्वर्ट हो जाता है। सो ड्यू टू दिस इरेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, जो क्रिस्टलाइन सॉलिड था वो धीरे धीरे एमॉर्फस सॉलिड या सूडो सॉलिड में कन्वर्ट होने लगते हैं। जब आप वैसे ही अगर आप लॉन्ग टाइम तक आप उसके अंदर अगर एनर्जी आप प्रोवाइड अगर करते रहो तो वो एनर्जी को फिर से वो सेम पैटर्न को यूज करेंगे, उनके अंदर वही काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा, पार्टिकल्स के बीच के गैपिंग्स बढ़ाएंगे, एंड वो क्रिस्टलाइन सॉलिड टू एमॉर्फस टू लिक्विड में कन्वर्ट होंगे, एंड सो ऑन, ऐसा कुछ चलता है। सो ये कारण है कि जितने भी सॉलिड मटेरियल्स होते हैं उनके अंदर एक्सपेंशन होता है बाय हीट एनर्जी, ऑलरेडी वी डिस्कस्ड इन जूनियर क्लासेस एक्सपेंशन ड्यू टू हीट एनर्जी। सो एक्सपेंशन इन सॉलिड इज पॉसिबल, एक्सपेंशन इन लिक्विड, एक्सपेंशन इन गैसेस, सो इन सभी में एक्सपेंशन होता है जब आप इनको हीट एनर्जी प्रोवाइड करते हो। सो एक्सपेंशन का जो मेन कारण है वो है पार्टिकल्स का काइनेटिक एनर्जी। सो किसी भी पार्टिकल का अगर काइनेटिक एनर्जी अगर इंक्रीज करेगा तो वैसे केस में उनके अंदर एक्सपेंशन होगा उस बॉडी के अंदर। सो यही कारण है कि सॉलिड में भी एक्सपेंशन होता है, लिक्विड में भी एक्सपेंशन होता है, गैसेस में एक्सपेंशन होती हैं। सो एक्सपेंशन सभी में होता है। इसी एक्सपेंशन को मैथमेटिकल फॉर्म में सबसे पहले बॉयल्स ने ऑब्जर्व किया था और उन्होंने गैस के लिए पर्टिकुलरली कुछ एक लॉज दिए थे जिनको कि गैसियस लॉज के नाम से जाना जाता है। सो ये जो बॉयल्स ने दिया, जो चार्ल्स ने दिया, जो एवोगाड्रोज ने दिया, सो दीज आर कि ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत अलग कोई चीज इन लोगों ने बता दिया था, ये एक नॉर्मल ऑब्जर्वेशन के ऊपर एट फर्स्ट डिपेंड था, बाद में उन लोगों ने इसको प्रैक्टिकली वेरीफाई करा
कि नहीं प्रैक्टिकली भी ऐसा होगा। और उसमें क्या था कि इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, जब भी आप किसी बॉडी के अंदर टेम्परेचर देंगे तो आप खुद से सोचिए कि आप अगर किसी बॉडी के अंदर अगर टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे, हीट एनर्जी आप अगर उसको प्रोवाइड करेंगे, तो हीट एनर्जी कारण पार्टिकल्स स्टार्ट वाइब्रेटिंग, काइनेटिक एनर्जी बिकम्स हाई, सो पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर होंगे, वैसे केस में उनका वॉल्यूम जो होगा वो इंक्रीज करेगा। तो इसी चीज को सबसे पहले जो बॉयल्स, चार्ल्स एंड एवोगाड्रोस, इन लोगों ने ऑब्जर्व किया था गैसेस के लिए, और इन्हीं को अलग अलग गैस लॉ के नाम से जानते हो। सो एट फर्स्ट जो बॉयल्स लॉ जो हमारा एक्सप्लेन करता है, सो बॉयल्स लॉ की अगर हम बात करें, Boyle's law, relation between volume and pressure. So here three जो conditions हैं हमारे, volume, pressure and temperature. These all three are not independent in a material, but all these three are interrelated. If we change any one of them, then two must be changed. So, आप अगर इनके अंदर किसी भी एक को आप अगर चेंज करेंगे, एक वॉल्यूम है, एक टेम्परेचर है और एक प्रेशर है, तो आप अगर इसमें से किसी भी एक को अगर आप चेंज करोगे तो बाकी दो के ऊपर भी बदलाव नजर आएगा आपको। सो इस चीज को ऑब्जर्व किया था बॉयल्स ने, चार्ल्स ने एंड एवोगाड्रोस ने, और इन लोगों ने उसी के अकॉर्डिंग टू अपना लॉ दिया था, जिसको कि आप बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ एंड एवोगाड्रोस के लॉ से नाम से जानते हो। जैसे अब कोई अगर एक मटेरियल है, उसके अगर हम वॉल्यूम की बात करें, सो वॉल्यूम को अगर आप इंक्रीज करोगे उस मटेरियल का, तो प्रेशर जो होगा वो रिड्यूस करेगा, और आप अगर वॉल्यूम को अगर आप डिक्रीज करते हो, मीन्स कि अगर एक बॉडी है और आप उसको कंप्रेस्ड अगर करेंगे, सो जैसे ही वॉल्यूम को आप कंप्रेस करेंगे तो पार्टिकल्स एक दूसरे के ज्यादा कनेक्टेड हो जाएंगे, वो एक दूसरे के नजदीक हो जाएंगे, और उस नजदीक होने के कारण क्या होगा, उनका प्रेशर जो होगा वो इंक्रीज करेगा। इट मीन्स कि वॉल्यूम एंड प्रेशर, दीज आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर। सो इसी चीज को बॉयल्स ने मैथमेटिकल फॉर्मेट में इन्होंने प्रोवाइड किया था, जिसको कि आप बॉयल्स लॉ के नाम से जानते हो। सो इन अ गैसियस सिस्टम, वॉल्यूम ऑफ अ गैस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू अप्लाइड प्रेशर। सो इट मीन्स व्हाट, कि इफ वी इंक्रीज वॉल्यूम देन प्रेशर मस्ट बी डिक्रीजेस, एंड इफ वी डिक्रीज वॉल्यूम देन प्रेशर मस्ट बी इंक्रीजेस, क्योंकि आप अगर वॉल्यूम को कम करेंगे तो पार्टिकल्स एक दूसरे के कनेक्ट में होंगे, ज्यादा नजदीक आ जाएंगे, वैसे केस में प्रेशर जो होगा वो इंक्रीज कर जाएगा। सो वॉल्यूम इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू अप्लाइड प्रेशर। सो वी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू पी, हियर वी इज फॉर वॉल्यूम, पी इज फॉर प्रेशर एंड टी फॉर टेम्परेचर। नाउ दिस इज पॉसिबल व्हेन टी एंड एन बोथ आर कॉन्स्टेंट, टी एंड एन बोथ आर कॉन्स्टेंट। तो अगर ये दो अगर कांस्टेंट हो, मींस कि टेम्परेचर एंड नंबर, एन इज हियर नंबर ऑफ पार्टिकल, और वी कैन से दैट इट इज नंबर ऑफ मोल। सो नंबर ऑफ मोल, नंबर ऑफ मोल इज वन काउंटिंग यूनिट लाइक डजन। सो बाय वन डजन इट मीन्स व्हाट, इट इज 12, इट मीन्स वन डजन, वन कैरी इट मीन्स 20, वन सेंचुरी दैट इज 100। सो वन मोल इट मीन्स इट इज ऑल्सो वन काउंटिंग यूनिट, मीन्स रिप्रेजेंट अ वास्ट नंबर दैट इज 6.022 इनटू 10 टू द पावर 23, दैट इज नॉन एज वन मोल। सो अगर कहीं पे अगर इतने आदमी भी अगर जमा है, अगर क्राउड भी अगर उतना है लोगों का, जो वहां पे 6.022 इनटू 10 टू द पावर 23 पर्सन अवेलेबल है, देन वी कैन से दैट वहां पे वन मोल पर्सन होंगे। जनरली इट इज नॉट पॉसिबल कि इतने आदमी जमा हो जाए कहीं पे, बिकॉज कि ये बहुत ही बड़ा नंबर है। लाइक अभी देखो आप 6.022 इंटू 10 टू द पावर 23, 10 टू द पावर दैट इज 23। सो बहुत बड़ा नंबर है, सो इट इज ऑलवेज यूज फॉर काउंटिंग स्मॉलर पार्टिकल्स। सो आप छोटे छोटे पार्टिकल्स को काउंट करने के लिए करते हो, लाइक एटम्स, मॉलिक्यूल्स, आयन्स, तो इन तरह के जितने भी छोटे स्मॉलर पार्टिकल्स होते हैं इनको काउंट करने के लिए आप यूज करते हो। सो इन केस ऑफ बॉयल्स लॉ, वेयर वॉल्यूम इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर, सो ये होगा, वॉल्यूम इज ऑलवेज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर, बट इन दैट केस टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ पार्टिकल मस्ट बी कॉन्स्टेंट। तो इन दोनों को हमको कॉन्स्टेंट रखना होगा, टी को एंड एन को। सो अगर टी को और एन को अगर आप कॉन्स्टेंट रखते हो, तो वैसे केस में वॉल्यूम एंड प्रेशर ये दोनों ही एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। सो इनवर्सली इस चीज को सिर्फ मैथमेटिकली हम नहीं समझ रहे हैं, इस चीज को आप एक नॉर्मल अपने पर डे लाइफ में आप इसको समझ सकते हो। जैसे आपने अगर एक गुब्बारे में हवा भरा होगा और इतना बड़ा है, और आप अगर उसको कॉम्प्रेस कर दो
ध्यान रहे मैं उसके अंदर के हवा को निकालने की बात नहीं कर रहा हूँ। आप उस बलून को कॉम्प्रेस अगर करते हो तो आप जैसे ही उस बलून को कॉम्प्रेस करेंगे तो उसका वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, बट उसके अंदर का प्रेशर जो है वो इंक्रीज कर जाएगा। आप अगर उस वॉल्यूम के बलून के अंदर अगर और ज्यादा हवा ना भरे और उस बलून के अंदर वॉल्यूम को अगर आप इंक्रीज करते हो तो अंदर का प्रेशर जो होगा वो रिड्यूस कर होना शुरू हो जाएगा। सो ये एक नॉर्मल ऑब्जर्वेशन है हमारा, ओके। और इसी चीज को बॉयल्स ने जो था वो मैथमेटिकल फॉर्मेट में प्रोवाइड किया था ना। इसको आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हो कि भी आप अगर इस प्रोपोर्शनल साइन को आप हटा दो, इक्वेट कर दो आप केस इज इक्वल टू से, तो इट बिकम्स के बाई पी। दैट्स इंप्लाई नाउ पी इज ट्रांसफर इन दिस साइड, सो वी पी इज मस्ट बी इक्वल टू के। So volume into pressure is must be equal to one constant for a specific gas at a fixed temperature, and in this condition number of particles in system is also constant. So यहाँ पे जो उस system में जो आप काम कर रहे हो, system it means a part of universe where thermodynamic change occurs. तो आप अगर इस यूनिवर्स में जिस एक पर्टिकुलर पार्ट में आप काम करेंगे उस पर्टिकुलर पार्ट को आप सिस्टम बोलते हो, ओके। अभी हमारे लिए इतना ही डेफिनेशन होगा सिस्टम का। एंड एक्सेप्ट सिस्टम, सिस्टम के बाहर जो भी होगा दैट इज सराउंडिंग। सो आप अगर एक किसी पॉट एक बीकर के अंदर अगर आप काम कर रहे हो तो वो बीकर आपका सिस्टम है एंड बीकर के बाहर का जो पार्ट है वो आपका सराउंडिंग है, ओके। सो सिस्टम इज पार्ट ऑफ यूनिवर्स वेयर वी थर्मोडायनामिक चेंज अकर्स। और आप किसी भी तरह के चेंजिंग अगर आप करते हो तो क्लास 9 के लिए इतना हम कर सकते हैं कि आप किसी भी तरह का एक्टिविटी आप जिस पर्टिकुलर एक पॉट में, जिस पर्टिकुलर बीकर में, जिस पर्टिकुलर पॉट में आप कर रहे हो वही आपके लिए सिस्टम होगा, ओके। सो सिस्टम, अगर आप उस सिस्टम के अंदर टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ पार्टिकल्स अगर इन दोनों को अगर कांस्टेंट कर दिया जाए तो वैसे केस में इनका प्रोडक्ट ऑलवेज एक कांस्टेंट होगा, दैट इज वीपी इज इक्वल टू के। अब आप अगर उसी सिस्टम को मीन्स की नंबर ऑफ मोल्स भी आप चेंज ना करें, एम एन भी आप चेंज ना करें, आप टेम्परेचर को भी अगर चेंज ना करें और उसको किसी एक पर्टिकुलर फर्स्ट सिचुएशन में आप अगर रखते हो तो उस फर्स्ट सिचुएशन में हमारा जो वी वन का वैल्यू होगा तो P का वैल्यू P1 होगा, दैट इज इक्वल टू K। सो ऑलवेज उस वो K कांस्टेंट के वैल्यू के बराबर होगा फर्स्ट सिचुएशन के लिए। फर्स्ट सिचुएशन इट मींस कि वो फर्स्ट कंडीशन जिसमें कि आपने उस गैस को रखा हुआ है तो वो फर्स्ट कंडीशन में क्या होगा कि वो V1 एंड P1 होंगे। अब आप अगर उसी गैस को आप टेम्परेचर को भी चेंज नहीं कर रहे हैं, आप उसके अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल्स को भी चेंज नहीं कर रहे हो, बट आप उस पर्टिकुलर सिस्टम को एक ऐसे सिस्टम के अंदर आप डाल रहे हो जहां पर वो एक न्यू वॉल्यूम को शो कर रहा है, दैट इज वी टू। अब आपने उस सिस्टम के अंदर कुछ ऐसा चेंजिंग किया कि उसका वॉल्यूम चेंज हो गया वी टू तक, देन वो गारंटी है उसका जो प्रेशर होगा वो भी कुछ ना कुछ चेंज होगा एंड इट बिकम्स वी टू, बट देयर प्रोडक्ट इज मस्ट बी कॉन्स्टेंट, इट इज इक्वल टू के, इट नेवर बी चेंज, वो बदल नहीं सकता है। Because according to Boyle's law, V is inversely proportional to P and at fixed temperature and number of moles. So हमने अगर उनके conditions, temperature and number of moles को अगर हमने change नहीं किया, आप n की जगह number of particles भी आप बोल सकते हो, no problem. So आप अगर इन दोनों को अगर आप चेंज नहीं करते हो then V and P का जो relation होगा it is always constant for a specific gas. So, किसी एक गैस के लिए ये ऑलवेज कांस्टेंट होंगे। नाउ फ्रॉम दिस इक्वेशन एंड दिस इक्वेशन वी कैन इक्वेट दिस टू एंड ऑब्टेन अ रिलेशन दैट इज वी वन पी वन इज इक्वल टू वी टू पी टू एंड दिस रिलेशन इज नॉन एज बॉयल्स रिलेशन फॉर अ गैस बट इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर गैसेस एंड इट इज नॉन एज गैस लॉ। So, अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि इज इट एप्लीकेबल फॉर ऑल गैसेस, सो नो, इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर आइडियल गैस एंड वी नो दैट कि आइडियलिटी इन आवर यूनिवर्स इज नॉट पॉसिबल। इफ एनीथिंग बिकम्स आइडियल देन इट बिकम्स गॉड, और भगवान हो जाएगा अगर वो आइडियल हो गया तो। सो इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर आइडियल गैसेस एंड हमारे सराउंडिंग में जो भी गैसेस होते हैं दीज आर रियल गैसेस। सो इनके बीच थोड़ा बहुत का वेरिएशन आता है, इस चीज को आप आगे चल करके भांडरवाल करेक्शन में आप स्टडी करते हैं, बताऊंगा मैं आपको कि कैसे भांडरवाल ने करेक्शन किया था इसी रिलेशन को एक्चुअली, ओके। सो वो अलग टॉपिक है हमारा, बट ये जो सिस्टम है सो ये एप्लीकेबल होता है
ऑल गैसेस के ऊपर, लिटिल बिट मोर और लेस, थोड़ा कम या थोड़ा ज्यादा इधर उधर करके ये मैनेज करके ये अप्लीकेबल होता है। बट आप कहेंगे कि सर 100% होगा तो नो, इट इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज कि 100% ये सिर्फ आइडियल गैसेस के केस में होंगे, अदर केसेस में पॉसिबल नहीं है। ओके, ये सिर्फ आइडियल गैसेस में होता है। ओके, सो इनको गैस लॉ बोला जाता है और ये आइडियल गैस में अप्लीकेबल होते हैं। नाउ द नेक्स्ट वन इज चार्ल्स लॉ। सो चार्ल्स का जो लॉ है वो भी आपका, जैसे कि अभी आपने इसके लिए देखा बॉयल्स के लिए, यहाँ पर बी एंड रिलेशन आपको मिलता है पी के साथ, एट टी एंड एन यहाँ पे कॉन्स्टेंट है, दिस टू आर कॉन्स्टेंट, सो बी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू पी, दिस इज बॉयल्स लॉ। एंड द सेकेंड वन चार्ल्स लॉ इज बी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी, बट इन दिस केस The remaining two are must be constant. So B और T का ये relation है, तो बचता कौन है P and N. So P and N, these two are must be constant here. So these two are must be constant. So अब इसको याद कैसे रखना है, वैसे तो याद रहेगा नॉर्मली, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट बॉयल्स, तो बॉयल्स यानी अगर आप इसको थोड़ा कनेक्ट कर लें बॉयल से, बॉयल मतलब होता है खोलना, तो खोलता है टेम्परेचर पे, तो टेम्परेचर हमारा कॉन्स्टेंट होगा, सो B एंड P का रिलेशन हमारा बॉयल्स लॉ कहलाता है। एंड चार्ल्स लॉ में वी एंड टी के रिलेशन को आप इस्टेब्लिश करते हो। सो अब आप खुद सोचो, चार्ल्स को छोड़ दें हम लोग, और खुद अगर सोचते हैं कि अगर आप कोई भी एक सिस्टम में आपने गैस को लिया हो, दैट इज क्लोज सिस्टम, बंद है वो, और सिस्टम की जो मैंने बात करी कि ये पार्ट ऑफ यूनिवर्स होता है आपका सिस्टम, सो एक्चुअली जो हमारा सिस्टम है, सो ये थ्री अलग अलग टाइप्स के होते हैं, दीज आर ओपन सिस्टम, मैटर एनर्जी दोनों अगर सराउंडिंग में जा रहा है तो वो आपका ओपन सिस्टम है। जैसा कि हॉट वाटर को आप अगर एक ओपन जग में आप अगर रखते हैं तो वहाँ पे क्या होगा, एनर्जी भी बाहर जा रहा है सराउंडिंग में, एज वेल एज जो उसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, हॉट वाटर है तो वो वाटर भी वेपोराइज होकर बाहर जा रहा है, मींस एनर्जी एंड मैटर दोनों ही सराउंडिंग में जा रहे हैं, तो उनको आप बोलते हैं ओपन सिस्टम। कोई ऐसा सिस्टम हो जिसके अंदर कि आप हीट एनर्जी तो बाहर जा रहा है बट मटेरियल्स बाहर नहीं जा रहे हैं, जैसे कि आप अगर 1 लीटर हॉट वाटर है और आपने उसको एक कोई क्लोज्ड पॉट में आपने रखा हुआ है, तो वो एनर्जी तो रेडिएट करके सराउंडिंग में करते करते खुद को ठंडा कर लेगा, बट उसके अंदर का जो मटेरियल है यानी जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो सराउंडिंग में नहीं जा रही है, तो वो हमारे लिए क्लोज सिस्टम है। आप अगर किसी आइसोलेटेड सिस्टम की बात करेंगे तो जिसमें नाइदर मटेरियल नॉर एनर्जी गो टू सराउंडिंग, लाइक जो मिल्टन वगैरह का जो थर्मस आता है जिसमें हॉट बॉडी अगर हॉट सब्सटेंसेस रखते हैं तो वो गर्म ही रहता है और ठंडे रखते हैं तो ठंडा ही रहता है, उसका कारण क्या है, वो एक आइसोलेटेड सिस्टम है। सो आइसोलेटेड सिस्टम में नाइदर मटेरियल नॉर एनर्जी गो टू द सराउंडिंग, सो बट यहाँ पर जो मैं बात कर रहा हूँ वो एक क्लोज सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, बिकॉज कि हम थर्मोडायनेमिक यहाँ पे नहीं स्टडी कर रहे हैं। ओके, सो अगर ये क्लोज सिस्टम है मीन्स कि इसका अब है क्या कि अब इसके वॉल्यूम एंड टेम्परेचर के बीच में, मैंने क्लोज सिस्टम क्यों कहा, क्योंकि अगर वो ओपन सिस्टम होगा तो उसके अंदर से मटेरियल्स बाहर चले जाएंगे तो फिर नंबर ऑफ पार्टिकल्स लेस हो जाएंगे, और यहाँ पर जो वी एंड टी का रिलेशन है इट इज ऑलवेज पॉसिबल इन केस ऑफ कॉन्स्टेंट प्रेशर एंड कॉन्स्टेंट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो ये दोनों आपको क्या होंगे, कॉन्स्टेंट होंगे, तभी जाकर के ये एप्लीकेबल है हमारा। ओके, सो अब वी एंड टी के बीच का रिलेशन है, अगर हम लोग खुद से अगर सोचते हैं कि हमारे पास अगर एक क्लोज सिस्टम है और उस क्लोज सिस्टम का अगर आप टेम्परेचर अगर बढ़ाते हो हीट एनर्जी के थ्रू, तो जैसे ही आप उसको हीट एनर्जी देंगे तो पार्टिकल्स उस एनर्जी को अटेंड करेंगे और काइनेटिक एनर्जी उनका बढ़ता चला जाएगा, मींस देयर पार्टिकल्स स्टार्ट वाइब्रेटिंग और स्टार्ट मोशन, वो चलना शुरू कर देगा क्योंकि उसको हीट एनर्जी मिला, तो हीट एनर्जी को उसने किस में कन्वर्ट कर लिया, काइनेटिक एनर्जी में, तो पार्टिकल्स जो है वो मोशन में हो गए, और उस मोशन के कारण क्या हुआ कि अब जब वो मोशन करेगा तो वो उस वॉल से जाके स्ट्राइक करेगा जिस कंटेनर में आपने रखा हुआ है, तो अगर उसका कंटेनर अगर बलून टाइप का है या फिर कोई टायर है तो वैसे केस में वो एक्सपेंड करना शुरू करेगा, मतलब ये कि आप अगर टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो वो धीरे धीरे एक्सपेंड होगा यानी उसका वॉल्यूम भी बढ़ेगा, मीन्स वॉल्यूम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, आप अगर टेम्परेचर को बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, आप अगर टेम्परेचर को डिक्रीज करोगे तो वॉल्यूम भी डिक्रीज करेगा, क्योंकि अगर आप टेम्परेचर को डिक्रीज करेंगे तो काइनेटिक एनर्जी फिर पार्टिकल्स का लेस होगा, उनका स्ट्राइक करना यानी टकराना जो उस वॉल पे है जिस कंटेनर में आपने रखा हुआ है वो कम होगा, वो कम होगा तो धीरे धीरे उनका वॉल्यूम डिक्रीज करेगा। आपने गर्मी के दिनों में, मैं एक एग्जांपल दूंगा, गर्मी के दिन में हम लोग जब साइकिल वगैरह में जब आप हवा भरते हो, किसी बाइक में हवा भरा जाता है, थोड़ा सा कम हवा भरते हैं, इसका कारण है कि गर्मी के दिन में क्या होगा, अगर आप एकदम टाइट हवा अगर भर दो और थोड़ा टाइम के लिए वैक्यूल से अगर आपका साइकिल या बाइक जो भी है या कार है तो आप अगर थोड़ा टाइम के लिए उसको धूप में अगर छोड़ते हैं तो वैसे केस में क्या होगा कि वो
हीट एनर्जी के कारण जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो वाइब्रेट करना शुरू करेंगे, मोशन करना शुरू करेंगे उसके अंदर, सॉरी गैस है तो मोशन करना शुरू करेंगे, सॉलिड में वाइब्रेशन होता है, ओके सो मोशन करना शुरू करेगा, मोशन करना शुरू करेगा तो बहुत ज्यादा स्ट्राइक होगा उस ट्यूब या टायर के ऊपर, जिसके कारण उसका वॉल्यूम धीरे धीरे इंक्रीज करेगा। और अगर पहले से ही वो टू टाइट है तो वैसे केस में अगर वो थोड़ा देर धूप में रहने के बाद वो और ज्यादा गर्म होगा और क्या होगा कि वो टायर को फिर ब्रस्ट कर देता है, ओके। तो यहाँ पर भी ये चार्ल्स का ही लॉ एप्लीकेबल है। तो चार्ल्स के लॉ के बाद ये सारी बातें नहीं होनी शुरू हुई, चार्ल्स ने इन सारी बातों को ऑब्जर्व किया एंड ऑब्जर्व करके उसने इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन गैस को एक मैथमेटिकल फॉर्मेट दिया इन्होंने, जो कि प्रैक्टिकली वेरीफाइड है, बट ओनली फॉर आइडियल गैसेस, नॉट फॉर रियल गैसेस। इन केस ऑफ रियल गैसेस दे आर लिटिल बिट, वो इधर उधर थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है आपका, ठीक है। सो वी इज ऑलवेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर। नाउ आप अगर इनका प्रोपोर्शन वाले को हटा करके अगर इक्वेट करते हैं, देन इट बिकम्स के टी अगेन। नाउ अगर आप इसको टी को आप इधर ले आए तो वी बाई टी इज इक्वल टू के। सो ये एक रिलेशन को प्रोवाइड करता है। सो ये भी बॉयल्स के ही तरह, ये दोनों ही सिस्टम, अब मान लो आप अगर वी और टी की बात कर रहे हैं और आपको पता है कि टी एंड एन हमारा कॉन्स्टेंट है, तो हमारा वही गैस एक हम सिचुएशन वन में भी आप उसको रख सकते हो, सिचुएशन टू में रख सकते हैं, सिचुएशन थ्री में रख सकते हैं, अलग अलग सिचुएशन में आप रख सकते हो, जिसमें कि वो अलग अलग वॉल्यूम अलग अलग टेम्परेचर को फॉलो करेंगे, बट इन ऑल दिस सिचुएशंस, इन ऑल दिस कंडीशंस पी एंड एन मस्ट बी कॉन्स्टेंट। ये दोनों क्या होंगे, कॉन्स्टेंट होंगे हमारे, ओके। सो आप अगर इसको फर्स्ट सिचुएशन में लेके जाते हो तो वी वन बाय टी वन इज इक्वल टू के, एंड इन केस ऑफ सेकेंड सिचुएशन दैट इज और सेकेंड कंडीशन वी टू बाय टी टू is equal to also k। so आप अगर इन दोनों को अगर equate करो, क्योंकि दोनों के RHS में क्या मिल रहा है, okay? जो बराबर ही है, constant है, पूरा particular gas and particular system, अगर system से तो मतलब नहीं है, आप एक particular gas की हम बात करेंगे, okay? system तो आप बदल रहे हो, क्योंकि आप अगर system नहीं बदलेंगे तो उसका volume फिर कैसे increase करेगा, हो सकता है वही सिस्टम अपने वॉल्यूम को एक्सपेंड कर रहा है, बट इट बिकम्स अ न्यू सिस्टम बिकॉज उसका वॉल्यूम क्या हो गया, ज्यादा हो गया है, ओके। तो आप अगर इनको इक्वेट कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि वी वन बाय टी वन इज इक्वल टू वी टू बाय टी टू। सो ये एक रिलेशन आपको शो होता है यहाँ पे, और इनके हेल्प से आप कुछ एक न्यूमेरिकल्स को आप बना सकते हैं इसमें, जिसमें कि कोई भी गैस अगर एक कंडीशन में मान लो वॉल्यूम है 10 लीटर 10 लीटर वॉल्यूम को शो कर रहा है, और वहां पे हमने उसका टेम्परेचर 373 केल्विन मेंशन रखा है। अब मैंने क्या किया कि उस टेम्परेचर को बढ़ा करके मैंने 473 केल्विन कर दिया, देन व्हाट इज देयर न्यू वॉल्यूम, सो यू कैन इजिली फाइंड आउट। जैसे कि आपने 10 लीटर 10 बाय 273 दैट इज द इनिशियल वैल्यू फर्स्ट वाला, एंड सेकंड में T2 का वैल्यू हमने कर दिया 473, तो आप V2 को इजिली फाइंड आउट कर सकते हो, क्रिस्क्रॉस करके मैथमेटिकल फॉर्मेट यूज कर सकते हो। सो इनका यूज बेसिक न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए किया जाता है, ओके। सो ये जो आप देख रहे हैं ये चार्ल्स का लॉ था। नाउ द नेक्स्ट वन इज एवोगाड्रो लॉ, एंड नाउ द नेक्स्ट वन इज एवोगाड्रो लॉ। सो बॉयल्स लॉ में आपने देखा V इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू P, चार्ल्स लॉ में आपने देखा V इज प्रोपोर्शनल टू T, एंड इन केस ऑफ एवोगाड्रो लॉ V इज प्रोपोर्शनल टू N, where we know that n is either number of molecules, number of particles, number of atoms, or number of moles of that particular material. So वो number of mole भी हो सकता है या number of simply particles हो सकते हैं। तो अब आप सोचो कि अगर किसी भी system के अंदर आप अगर particles ज़्यादा लेंगे, ज़्यादा ज़्यादा particles लेंगे, तो वैसे case में उनका volume क्या होगा? ज़्यादा होगा। अब आप कहेंगे सर अगर प्रेशर को बढ़ा दिया जाए या फिर अगर हम उस सिस्टम को बढ़ने ही नहीं दे, पार्टिकल्स भरते जाए, तो वैसे केस में प्रेशर जो होगा वो इंक्रीज करेगा। बट वी नो दैट कि हमारे पास जो तीन फंडामेंटल है पी वी एंड टी एंड ऑल्सो एन, सो आउट ऑफ दिस टू, आउट ऑफ दिस फोर, टू आर इंटर रिलेटेड व्हेन अदर टू आर कॉन्स्टेंट। सो आप दो को कॉन्स्टेंट करते हो तो अदर दो जो होते हैं वो रिलेटेड होते हैं। मतलब यहां पर भी हमारा वी एंड एन अगर रिलेटेड आप कर रहे हो, V is directly proportional to N, so in this condition, pressure and temperature, these two are must be constant. So इन दोनों को हमको constant करना होगा, इन दोनों को, P and T को, okay? So P और T को, क्योंकि अगर आप किसी system के अंदर particles अगर भरते जाएं और आप उसके volume को बढ़ने ही नहीं दे, मतलब आपने N को तो बढ़ा दिया, but volume को आप compress करके उतना ही रख रहे हैं, वैसे केस में उनके अंदर एक unit वॉल्यूम में नंबर ऑफ पार्टिकल्स मोर एंड मोर होते चले जाएंगे, वैसे केस में उनका प्रेशर जो होगा वो इंक्रीज करेगा। तो अपने प्रेशर को अगर रिड्यूस तभी कर सकता है जब वो अपने वॉल्यूम को क्या करेगा, बढ़ाएगा, ओके।
सो यहां पर क्या होता है कि v एंड n आपके रिलेटेड होते हैं, v डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू n, सो v इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू n, बट द कंडीशन इज हियर p इज मस्ट, p एंड t दिस टू आर मस्ट बी कांस्टेंट, तो इन दोनों को कांस्टेंट होना होगा यहां पे। ओके अब क्या है ना कि इसी तीनों से आप एक रिलेशन निकालते हैं, v इज प्रोपोर्शनल टू, आप देख सकते हैं p आपका नीचे है n एंड t, तो n t by p, ओके p को आप उठा के इधर लेते हैं एंड तो p v इज प्रोपोर्शनल टू n t। नाउ प्रोपोर्शनल के साइन को एक कांस्टेंट हेल्प से हटाते हैं और इसको इक्वेट कर लेते हैं, सो n r t, सो दिस r इज नोन एज गैस कांस्टेंट, ये r ही आपका जो है वो आइडियल गैस कांस्टेंट है जिसको कि r से आप यहां पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एंड ये जो इक्वेशन है इसको आइडियल गैस इक्वेशन बोला जाता है, आइडियल गैस इक्वेशन, दैट इज pv इज इक्वल टू nRT, ये एक्चुअल में इन तीनों के ही मिलाने से आता है। चलिए नेक्स्ट क्लास में फिर हम लोग इसी कॉन्सेप्ट को, इसी टॉपिक को आगे लेके बढ़ेंगे। अभी मैं आपके फर्स्ट चैप्टर मैटर इन आवर सराउंडिंग में हूँ, जहाँ पे मैं मटेरियल्स के डिफरेंट बिहेवियर्स, डिफरेंट प्रॉपर्टीज, कैरेक्टरिस्टिक्स, इन सारे टॉपिक्स को मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ओके गुड बाय।